कैमरा एक मेज पर रखे आईफोन 17 प्रो के बॉक्स पर केंद्रित है। बॉक्स धीरे धीरे खोला जाता है, जिससे डिवाइस की पहली झलक दिखाई देती है। सिनेमैटिक साउंड इफेक्ट्स का उपयोग किया जाता है ताकि अनबॉक्सिंग के अनुभव को बढ़ाया जा सके। आईफोन 17 प्रो में टाइटेनियम फ्रेम है, जो इसे प्रीमियम लुक देता है। सुपर रेटिना XDR डिस्प्ले स्पष्टता और रंग सटीकता प्रदान करता है। डिजाइन और डिस्प्ले दोनों ही उच्च गुणवत्ता वाले हैं। आईफोन 17 प्रो की कुछ प्रमुख विशेषताओं को प्रदर्शित किया जा रहा है। इसमें कैमरा क्षमताएं, प्रोसेसिंग पावर और नई सॉफ्टवेयर सुविधाएं शामिल हैं। इन विशेषताओं को दृश्यात्मक रूप से आकर्षक तरीके से प्रस्तुत किया गया है।